नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल डिवाइन अबंडेंस में। आज की वीडियो में FDT फेस डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट के द्वारा अगर आपको अपर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के इश्यूज हैं, अपर डाइजेशन की प्रॉब्लम है, यहाँ पे कुछ अटका अटका सा फील होता है, एसिड बहुत ऊपर को आता है, बर्ब्स बहुत ज्यादा आती हैं, डकार बहुत ज्यादा आते हैं, खट्टा पानी मुंह में बहुत आता है, तो उसका ट्रीटमेंट महज अपने फेस पे कुछ प्रेशर पॉइंट्स दबा के मैं बताऊंगी आपको आज के इस वीडियो में। आपको कोई मैग्नेट्स, कोई सीड्स, कोई कलर, कोई टूल, इंस्ट्रूमेंट कुछ भी नहीं चाहिए इसके लिए, सिर्फ आपके अपने हाथ चाहिए। तो आइए जानते हैं वो कौन से पॉइंट्स है जो हमने फेस पे दबाने हैं। फर्स्ट इज राइट साइड, हमारे आईब्रो के नीचे जहाँ पे आईब्रो एंड होता है, यहाँ पे राइट साइड जो है वो आपने ऐसे प्रेस रिलीज 5 to 10 टाइम्स प्रेशर देना। अगर आपसे इसे प्रेशर नहीं दिया जा रहा तो कोई भी ऑयल या क्रीम जो आपके स्किन को सूट करती है वो लीजिए और हल्का हल्का ऐसे 5 से 10 बारी करेंगे। जो ट्रीटमेंट बता रही हूँ ये ट्वाइस अ डे, दिन में 2 से 3 बारी आप कर सकते हैं अच्छे रिजल्ट्स के लिए। सेकेंड है आई के नीचे जो गड्ढा है, यहाँ पे नहीं, जो बोन आते हैं, बोनी स्ट्रक्चर है, इस पे बहुत ज्यादा प्रेशर नहीं देंगे क्योंकि थोड़ा डेलिकेट एरिया होता है। तो यहाँ पे भी या तो क्रीम या ऑयल लेके आप ऐसे अच्छे से या हल्का हल्का छोटे छोटे सेक्शंस में ऐसे राउंड करके प्रेशर दे सकते हैं। 1 2 3 ऐसे जितने भी पॉइंट्स है, ऐसे मतलब टोटल में 5 to 10 टाइम्स आपने प्रेशर देना है दोनों ही साइड। और इसके साथ साथ जैसे यहाँ पे एक थंब रखेंगे, एक थंब का डिस्टेंस और एक थंब का डिस्टेंस, तो ये एरिया बोन पे नहीं, बोन से हल्का नीचे, और यहाँ पे भी ऐसे स्टिमुलेट या मसाज करेंगे। 1 पॉइंट इज राइट साइड ब्रो के नीचे, सेकेंड दोनों आईज के नीचे बोनी स्ट्रक्चर, और थर्ड यहाँ पे। इसको ट्वाइस अ डे कीजिए फ्रेंड्स। आपकी जो एसिडिटी, एसिड रिफ्लेक्स, बर्ब्स, एक्सेसिव बर्ब्स की प्रॉब्लम है उससे आपको लाभ मिलेगा। आज की वीडियो में इतनी जानकारी के साथ मैं मनप्रीत विदा लेती हूँ। धन्यवाद।